कुछ दिन पहले ये गोदरेज का वॉशिंग मशीन को चेक करने के लिए आए थे। इसका वॉश वाला जब चलाते थे तो बहुत आवाज करता था। आवाज होने का कारण इसका गियर बॉक्स खराब हो गया था, इसीलिए तो उस समय इसका गियर बॉक्स खोल के गए थे। अभी हाथ में जो ये गियर बॉक्स देख रहे हैं, पुराना गियर बॉक्स और ये जो दूसरा गियर बॉक्स देख रहे हैं, ये नया गियर बॉक्स, ये दोनों ही सेम है। तो नया वाला गियर बॉक्स भैया खुद ही मंगाए है, तो इसको अभी फिट करेंगे। मशीन को लेटाने के बाद इसका पीछे वाला कवर खोल लिए है और ये गियर बॉक्स यहाँ पर फिट होगा। अभी इसका गियर बॉक्स फिट कर दिए है। अभी इसमें पॉल्सेटर लगाने के बाद इसको ऑन करके देखते हैं क्या होता है। अभी इसका सारा चीज फिट कर दिए है। अभी ये मशीन चल रहा है। पहले जो ये आवाज हो रहा था इसका गियर बॉक्स चेंज करने के बाद, वो आवाज अब नहीं हो रहा है।